भाई मेरे हिसाब से तो इतनी आंखें फूंकने वाली फाइटर जेट के पीछे से एग्जॉस्ट नोजल पक कर जल जाना चाहिए, क्योंकि जब एक फाइटर जेट अपना आफ्टर बर्नर चालू करता है तो इसका दर्जा हरारत हजारों डिग्री सेल्सियस से ज्यादा हो जाता है, जो आम लावा से भी ज्यादा गर्म होता है। लेकिन फिर भी नोजल नहीं पिघलता, क्योंकि ये नोजल खास निकल एल्वे से बने होते हैं, जिनमें हजारों छोटे छोटे सुराख होते हैं जो ठंडी हवा छोड़ते हैं, जिससे धात और आग की लकीरों के दरमियान एक हिफाजती परत बन जाती है। इसके अलावा नोजल पर एक सेरामिक की परत भी चढ़ी होती है जो मजीद ज्यादा गर्मी को रोकती है। अब क्योंकि ज्यादा गर्मी से धात फैलती है, इसीलिए इसमें खास धात के पंखे लगाए जाते हैं ताकि ये बगैर टूटे फैल सके और सिकुड़ सके।